जब कोई लड़की खाना खा के डकार मारती है ना, बर्प करती है, तो लगता है बड़ा क्यूट लग रही है। लड़का मारते हो तो लगता है बदतमीज है, इसको तमीज नहीं है। खाना खाने के बाद डकार मारने का हक होना चाहिए। मतलब व्हाई ऑल दिस एंटायर थिंग कि यार मैं बिल्कुल प्रिम एंड प्रॉपर, आई एम सॉरी, डकार मारने का मन किया तो किया, मतलब खाना खाया, कम से कम पता लगता है कंटेंट हो गया खाना। If I give you a choice between Rafi and किशोर कुमार, आपका पिक क्या होगा? Oh my God! ये क्या पूछ लिया? हाय गाइस, लॉकडाउन में हम सब पक चुके हैं। मैं भी बहुत पक चुकी हूँ, खाना बना बना के, खुद खा खा के। मुझे किसी और के हाथ का खाना भी खाना है। और कल रात से ही मैं अपने पार्टनर इन क्राइम प्रियंका को बहुत मिस कर रही थी, मेरी बर्पिंग गर्ल, क्योंकि मैंने चिकन बनाया था और मुझे पता है उसको चिकन कितना पसंद है। शी लव्स चिकन एंड मैं उससे बात करने वाली हूँ थोड़ी देर में, इसलिए मैं थोड़ी एक्साइटेड हूँ क्योंकि एक बहुत इंटरेस्टिंग गेस्ट है हमारे साथ आज हमारे बर्पिंग गर्ल्स के शो पे। बिग FM 92.7 के खुराफाती नितिन। सब जानते हैं कि वो कितना फेमस आरजे हैं और कितनी सोलफुल और हस्की वॉइस है। मतलब उनको तो प्रैंकस्टर बोला जाता है रेडियो इंडस्ट्री का। सो प्रैंक्स क्या होते हैं मैंने उन्हीं से सीखे हैं और सुन के बहुत मजा भी आता था। आई एम रियली एक्साइटेड टू टॉक टू हिम एंड आई वांट टू नो कि उनका लॉकडाउन कैसा चल रहा है अभी। मेरे साथ अब है, मतलब एक्चुअली मैं इनके साथ हूँ। मैं इनके शो पे आ गया हूँ, बर्पिंग गर्ल्स के शो पर प्रियंका और ओहिनी। और प्रियंका देखिए, मुझे आपके नाम का कुछ मिला नहीं, पर ओहिनी के लिए मेरे पास कुछ है। ओके। तो अब इसमें से मौत को माइनस करना पड़ेगा क्योंकि तुम मोहिनी हो और ये मोहिनी है। पर 1 2 3 करके अब शुरुआत कर देते हैं क्योंकि 1 2 3 गाना भी लगा ही दिया है। मुझे लगा प्रियंका के नाम पे गाना नहीं लगा, तो सॉरी। हम नाच भी पाते इस पे साथ में तो बहुत मजा आ जाता। अभी तो फिलहाल कोरोना ने नचा रखा है हमें। कोरोना ने पूरे देश को, पूरे वर्ल्ड को नचा रखा है। पूरा नचा रखा है। बहुत। बट टेल मी हाउ आर यू बोथ फीलिंग राइट नाउ? कैसा लग रहा है तुम्हें लॉकडाउन में? तुम तो दोनों इतनी भक्कड़ हो, मैं तुम्हारे शो देखता रहता हूँ, हर तरफ जो है खाने के लिए इधर उधर तुम जो है जाके देखते रहते हो, क्या करना है क्या नहीं करना, क्या खाना है क्या नहीं खाना। तो तुम दोनों को कैसा लग रहा है अभी लॉकडाउन के दौरान? बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है सर, बहुत तकलीफ हो रही है। मतलब खाने की बात करें तो ये भी बहुत बड़ी फूडी है और मैं तो बंगाली हूँ और मैं पंजाबी हूँ, तो आप समझ सकते हो कि खाना तो हमारी रगों में है। बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो कई बार बोलता हूँ अगर मेरी रगें, अगर तुम मेरा ब्लड टेस्ट करोगे ना ध्यान से, तो ब्लड टेस्ट के अंदर तुम्हें कोर में और टिक्के की तरियां निकलेंगी, मतलब वो मसाले निकलेंगे अंदर। मसाले तो इसके अंदर से तो छोले भटूरे निकलेंगे। तो आप पूछिए छोले भटूरा फैन, मतलब ये हर जगह जाके इसका पहला होता है कि मुझे छोले भटूरा खाना है। तो मैं इसको ले गई थी एक फूड चैलेंज में जिसमें हमें खाना था बिगेस्ट छोले भटूरा ऑफ दिल्ली NCR। कहाँ पे था? नोएडा डियर स्मॉल। नाइस। और वहाँ पे जो इसकी हालत खराब हुई थी, माय गॉड। आपने वो एपिसोड देखा हमारा फूड चैलेंज वाला? वो वाला नहीं देखा, बट यू नो माय फेवरेट एपिसोड ऑफ योर्स इज द 20 प्लेसेस टू विजिट इन दिल्ली। वो मुझे एपिसोड बहुत अच्छा लगा क्योंकि उसमें मेरी बहुत सारी फेवरेट जगहें थी एंड वन ऑफ दोस फेवरेट्स, बिकॉज तुम बंगाली हो तो तुमने बंगाली होने की बात की, तो CR पार्क का जो तुमने वो स्नैक काउंटर्स दिखाए, वहां मैं रोल खाने बहुत जाता हूँ। वहाँ का मटन रोल जो है मुझे इतना पसंद है एंड आई एम मिसिंग इट सो मच इन दिस लॉकडाउन। तो मुझे बताइए ओहिनी एंड प्रियंका, अगर तुमसे पूछूं एक चीज जो तुम बहुत मिस कर रही हो खाना, बर्पिंग गर्ल्स। पहले तो मुझे एक बात बताओ, नाम बर्पिंग गर्ल्स है। नहीं, आप बताइए कि आपके दिमाग में क्या आता है? ये जब नाम आपने सुना बर्पिंग गर्ल्स, व्हाट एग्जैक्टली इज बर्पिंग गर्ल्स फॉर यू? I'll tell you what, you know, when I first saw your show, मुझे इतनी खुशी हुई कि इसका नाम बर्पिंग गर्ल्स है क्योंकि बिग FM पे ना हमने एक मुहिम चलाई थी कि मैं दिल्ली का बन गया मुख्यमंत्री नहीं, मुख्यमंत्री। So I became the go-to guy when it comes to food, right? तो उसमें मैंने यही बोला था कि हमें खाना खाने के बाद डकार मारने का हक होना चाहिए। मतलब why all this entire thing कि यार मैं बिल्कुल प्रिम एंड प्रॉपर, आई एम सॉरी, डकार मारने का मन किया तो किया, मतलब खाना खाया, कम से कम पता लगता है कंटेंट हो गया खाना खा के। तो मुझे तो बड़ा अच्छा लगा था जब मैंने सुना बर्पिंग गर्ल्स। आई वाज लाइक बॉस, ये है लड़कियां, they are the ones, they are like my best friends।
why should boys have all the fun when it comes to like burping and you know anything जो भी आपको करने का मन कर रहा है, तो वो क्यों हम लोग जो बेसिकली हमारे दिमाग में ये आइडिया आया था कि हम फूड चैलेंजेस करेंगे, या हम दोनों फूडी है तो हम फूड के वीडियोस देखते थे, तो we would always see like men and boys coming and doing these food challenges. सिर्फ लड़के ही क्यों जाके स्ट्रीट फूड करे या फूड कंपटीशन करे भाई, ये बंगाली मैं पंजाबी, हमारे अंदर भी एकदम खाने पीने की बड़ी क्षमता है, तो हम जाते हैं रज के खा के आते हैं, वो अलग बात है। बड़ी क्षमता रहने दो, फूड चैलेंजेस में जाके सबसे पहले हाथ खड़े हो जाते हैं हमारे। मैं आती खा सकती, मैं स्पाइसी खाना नहीं खा सकती, इतने। अच्छा, पर मुझे एक सवाल पूछना है तुम दोनों से। ये सारी बातें हो गई, लड़कों के खिलाफ भी होगी थोड़ी सी बातें, पर मेरा एक सवाल है, मुझे एक बात बताओ, ऐसा क्यों होता है? बिकॉज मेरे को ऐसा लगता है ऑनेस्टली, जब कोई लड़की खाना खा के डकार मारती है ना, बर्प करती है, तो लगता है बड़ा क्यूट लग रही है ना, लड़का मारता है तो लगता है बदतमीज है, इसको तमीज नहीं है। ऐसा क्यों? लड़कियां मारे तो क्यूट, हम मारे डकार तो लगता है बेहुदा आदमी। क्यों? थोड़ा सा हम लोग एक्चुअली थोड़ा सोफिस्टिकेटेड हो जाती है और उनकी एकदम भारी भरकम, मतलब हमारी डकार और आपकी डकार नहीं, मेरी डकार बहुत होती है, मैं रोक नहीं पाती अपनी डकार, तो मेरी डकार तो सोफिस्टिकेटेड नहीं होती है, इसीलिए हमारे शो का नाम भी है बर्पिंग गर्ल्स। और हमारे बर्पिंग गर्ल्स के शो में जो स्कोर कार्ड होता है, बेसिकली हम लोग हर जगह जाते हैं, अच्छा खाना खाते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है प्रियंका हमारे लिए? हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है खाने में एडवेंचर खत्म नहीं होना चाहिए, मतलब खाना एकदम रज की होना चाहिए, और स्वाद, मतलब एडवेंचर और स्वाद एकदम साथ एकदम चलते लेवल। तो सर मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि दिल्ली का आपका कोई सबसे फेवरेट खाने का पॉइंट जिसे आप अभी मिस कर रहे हो, और वहाँ की यादें। देखिए, पहली बात तो मैं बता दूं कि आई एम लाइक अ टोटल स्ट्रीट फूड गाय। मुझे होटल्स वगैरह में, बड़े बड़े रेस्टोरेंट में खाना अच्छा लगता है, फाइन डाइनिंग, लेकिन अगर आप मुझसे पूछे व्हाट्स माय फूड ऑफ चॉइस, तो मेरे को रेडियो पे ही खाना अच्छा लगता है, तभी मैं रेडियो पे आता हूँ। मैं रेडियो जॉकी हूँ क्योंकि मेरे को रेडियो पे खाना पसंद है। तो मतलब मुझे स्ट्रीट फूड हर किस्म का अच्छा लगता है, बट मुझे ये जो टिक्के और ये कबाब वगैरह जो रोड साइड मिलते हैं बड़े अच्छे लगते हैं। मैं आपको बताता हूँ, ब्रिटानिया चौक पर जो रेडी वाला खड़ा होता है ना, आज भी खड़ा होता है वो, उसकी कीमा कलीजी इज लाइक टू डाई फॉर। Seriously. I'm missing Burping Girls. ओही नहीं क्या? मैं मिस कर रही हूँ। I miss food. I miss food. खाना मतलब स्ट्रीट फूड को तो खाए हुए इतना टाइम हो गया है, लेकिन अभी इन दिनों ना लॉकडाउन में बहुत कुछ पक रहा है, तो आपके घर में क्या पक रहा है? आप मेरे घर में, I'll tell you, मेरे घर में क्या पक रहा है। मेरे घर में सारा अंग्रेजों वाला खाना, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम चिली पोटैटो हो गया, व्हाइट सॉस पास्ता हो गया, केक हो गया, और आपका मतलब जितना भी आप लोग स्ट्रीट फूड पे खाते हो या फिर एकदम बाहर रह के खाते थे ना, वो सब खाना मम्मी ने यूट्यूब से देख के ना एक दिन लॉकडाउन में खिलाया। मोटी हो गई हूँ मैं तो खा के। मेरे घर में तो मैं ही पक रही हूँ और मैं ही पका रही हूँ लोगों को भी। बहुत स्ट्रेस हो रहा है मुझे क्योंकि मैंने जिंदगी में कभी खाना नहीं बनाया है, मेरी मम्मी की प्रिविलेज मुझे है घर पे इस वजह से। लेकिन यहाँ पे मुझे जो अतरंगी रेसिपीज देखने को मिल रही है इंटरनेट पे, और इंटरनेट का जो दूरदर्शन है टिकटॉक, उस पे जो इतनी अतरंगी रेसिपीज देखने को मिल रही है, आपने कोई ऐसी रेसिपी एनकाउंटर करी है अभी? देखो, मैं एक्चुअली आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ कुकिंग, और मैं द थिंग इज दैट अगर मैं आरजे ना होता तो शायद मैं शेफ होता, क्योंकि मैं वाकई में थोड़ा बहुत खाना बना लेता हूँ। तो आई एम द अदर वे अराउंड, मैं कभी रेसिपी देख के खाना नहीं बनाता। तो मैं मुगलई बना लेता हूँ, मैं इटालियन बना लेता हूँ, मैं ओरिएंटल खाना बना लेता हूँ। आई वांट टू ट्राई माय हैंड्स ऑन सुशी, एंड आई एम आल्सो द फर्स्ट पेस्ट्री शेफ आरजे ऑफ इंडिया, सो आई एम लाइक अ सर्टिफाइड पेस्ट्री शेफ। या मैं बेकिंग वगैरह करता हूँ। तो अभी अतरंगी तो चीजें नहीं, पर कल मेरा बड़ा मन था, तो मैंने एक चीज बनाई है जो मैं चाहता हूँ कि आप भी दिखाएं कि मैं क्या बना रहा हूँ। मैंने जिमीकंद मसाला बनाया है। जिमीकंद एक ऐसी सब्जी जिसे देखकर अक्सर लोगों को घिन आती है जब वो कच्ची होती है, बिकॉज उसको एलिफेंट फुट या यैम कहा जाता है, और वो जब अगर रोड पे पड़ी हो तो आपको लगेगा पता नहीं क्या पड़ा हुआ वहाँ पे, यू नो व्हाट आई मीन। बट वो पकाने में इतनी अच्छी होती है, एंड आई जस्ट लव जिमीकंद। अपने ऑडियंस को दिखाएं कि मैंने कैसे बनाया। पहली बार मैं नाम सुन रही हूं, पता आपको? मुझे पता ही नहीं है इसके बारे में। नहीं, कह दो ये गॉड, जिमीकंद तो खिड़की से बाहर कूद के मर जाएगा। जिमीकंद क्या बोल रही हो तुम? तुम्हें सही भी नहीं पता? लेकिन एलिफेंट फुट, यैम,
आई लव ओके आप ये रेसिपी देखिए, आप देखिए मैं कैसे बना रहा हूँ, और अगर आपको फिर भी अच्छा नहीं लगेगा तो मैं अपना नाम बदल के खुराफाती नितिन नहीं खुर्राफाती नितिन रखूंगा। बट अब तो लिटरली हम चाहते हैं कि अगला जब खुदा करे लॉकडाउन खुले, हम लोग बाहर अपना बर्पिंग कल करने जाए। आई रियली वांट कि आप ना हमारे साथ चलो, मतलब मजा ही आ जाना है। पक्का। और पता है मैं आपको ऐसी जगहें लेके जाऊंगा, आप दोनों को बहुत कुछ पता है दिल्ली में, बट जो नुक्स एंड कॉर्नर्स, बिकॉज मैं इतना ट्रैवल करता रहा हूँ ना दिल्ली में, मुझे खाने का इतना शौक है, आई एम श्योर मैं आपको कुछ ऐसी चीजें खिलाऊंगा जो आपने नहीं खाई होंगी। जैसे आपको मैं जानता हूँ दौलत की चाट तक मालूम है और बहुत कुछ पता है, आई नो दैट। दौलत की चाट वाला एपिसोड भी मैंने देखा, मुझे बड़ा अच्छा लगा था, बिकॉज वो भी मेरी फेवरेट है। और मुझे ये भी अच्छा लगा, और लॉट ऑफ पीपल टॉक अबाउट करीम्स का खाना बहुत अच्छा लगता है, पर मेरा वहां पर जामा मस्जिद में फेवरेट अल जवार है, और आपने अल जवार को स्वीकार किया था। I know. I was so happy because मेरी बीवी को करीम्स पसंद है। पता है प्रॉब्लम क्या होती है, हम जाते हैं ना जामा मस्जिद, हम बहुत जाते रहते हैं, तो हमारा आधा खाना वहां से पैक होता है, आधा खाना वहां से पैक होता है, क्योंकि मुझे अलजवार पसंद है, उसे करीम्स पसंद है। देखिए जब अच्छा बैलेंस मेंटेन किया हुआ है आपने, हार्मनी। बिल्कुल जी, बहुत ही हार्मनी करनी पड़ती है जी, शादी हो जाएगी आपको पता लगेगा, हार्मनी करनी पड़ती है। हम लोग बचे हुए हैं भी इस चीजों से। अभी तो बचे हुए हैं फिलहाल, करो अभी तो आप बच्चे हैं, बचे में, क्योंकि अभी आप बचे हैं। वाह क्या लाइन है सर। तो बस अब मेरे को एक बात बताइए कि मुझे ऐसा लगता है कि अब काफी लोग जो है आपका शो देखते हैं, मैं भी देखता हूँ, सब बड़े तगड़े फैन है आपके, बहुत अच्छा शो करती हैं आप दोनों। एक रैपिड फायर हो जाए। बहुत बड़े फैन है सर, आप पहले ऐसे आरजे हैं जिनको सुन के हम लोग गाड़ियों में घूमे हैं, मस्ती करी है, आपके जोक्स आर लाइक अमेजिंग और लेवल। यस एब्सोल्युटली, आप सबसे बड़े, मतलब प्रैंक्स क्या होते हैं रेडियो में, it was really a fun time. And I would also like to mention that your choice of songs, because मैं और प्रियंका दोनों ही old school हैं, बहुत बड़े old school हैं, and your choice of songs, the retro feel is at its zenith when we listen to जब हम लोग जाते हैं ओहिनी शूट के लिए गाड़ी में, हम लोग जब एफएम चलाते हैं तो जो ओल्ड स्कूल गाने जो ओहिनी ने बोला अभी, एकदम ओल्ड स्कूल वाली फीलिंग आ जाती है। ऑन द वे यू सेड आपके फेवरेट। अच्छा अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, ये मेरा थोड़ा सा काम कर रहा है, if I give you a choice between रफी and किशोर कुमार, आपका पिक क्या होगा? Oh my God! ये क्या पूछ लिया? But you know that's a very good question because अक्सर जितने भी रेट्रो लवर्स होते हैं ना, उनके बीच में यही जद्दोजहद, यही लड़ाई होती है कि कोई रफी फैन है, कोई किशोर फैन है। मैं आपको बताता हूँ कौन। पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि मैंने बिग एफएम ज्वाइन क्यों किया। पता है क्या हुआ ओहिनी एंड प्रियंका, आई रियलाइज दैट जो गाने मैं पला बड़ा था, जब मैं छोटा था, जब मैं सुन रहा था उन्हें, तो अब आज की, फॉर एग्जांपल जैसे आमिर खान के गाने, लेट्स गोविंदा के गाने, बहुत सारे वो आज की डेट में कहीं ना वो रेट्रो बन चुके थे। तो आई वांटेड टू जॉइन अ स्टेशन जहां पर मैं वो म्यूजिक चला पाऊं, वो म्यूजिक खुद सुन पाऊं जिसके साथ मैं पला बड़ा हूं, व्हिच इज व्हाई व्हेन बिग एफएम आई अप्रोच्ड देम, मतलब आई टोल्ड देम, आई सेड कि बॉस टाइमलेस म्यूजिक अगर आपका चलता रहेगा जो कि ये बजाते हैं, मैं कहा अगर आप यही चलाते रहेंगे तो मैं इनको ज्वाइन करूंगा। सो व्हिच इज द मेन रीजन आई जॉइंड बिग। नाउ हैविंग सेड दैट, किशोर एंड रफी, the funny part is that मैं रफी साहब और किशोर दा दोनों का इतना बड़ा फैन हूं। मैं डिप्लोमेटिक नहीं दे रहा आंसर, मुझे दोनों में आज तक जो है ना, मैं कभी डिफरेंशिएट कर नहीं पाया कि कौन ज्यादा अच्छा है। मैं आई कैन नॉट रेट देम, नो वन हैज द, किसी की औकात नहीं है आई थिंक पूरे वर्ल्ड में इन दोनों को रेट करने की कि कौन बेटर है, बिकॉज दोनों महारथी हैं। जहां रफी साहब की आवाज इतनी सूदिंग है, फॉर एग्जांपल मैं जिंदगी का साथ निभाता चला गया, राइट, वो जहां वो गाएंगे, वहीं पर किशोर का कम्स इन सेज कि जहां तेरी ये नजर है मेरी जहां मुझे खबर है। सो वो दोनों का वो जो उनका स्टाइल है वो इतना डिफरेंट है। एंड ऐसा नहीं है कि किशोर दा ने लव सॉन्ग्स नहीं गाए हैं। फॉर एग्जांपल शराबी के गाने जो हैं मुझे बड़े अच्छे लगते हैं किशोर दा की आवाज में। वो है ना, मंजिलें अपनी जगह है, रास्ते अपनी जगह, तो ऐसे गाने जो हैं उन्होंने इतने खूबसूरत गाए हैं। रफी साहब ने भी बड़े अच्छे गाए, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आज ही सुन रहा चांद मेरा दिल सुन रहा था। तो इतने बढ़िया गाने हैं, इट्स वेरी डिफिकल्ट, बट
इफ यू आस्क मी पर्सनली कि मैं मेरे ना टाइम बैंड है, तो जब मैं ड्राइव कर रहा होता हूँ तो मैं किशोर दा को सुनता हूँ, जब मैं खाने के बाद सुनता हूँ रात को बैठ के तो मैं रफी साहब सुनता हूँ थोड़ा, राइट। और मैं आज के सिंगर्स भी बहुत सुनता हूँ, तो मुझे अरिजीत बहुत पसंद है, मुझे पेपॉन बहुत पसंद है, मुझे अमित त्रिवेदी बहुत पसंद है, श्रेया घोषाल, सुनिधि चौहान आई थिंक इज फैंटास्टिक, व्हाट अ पावरफुल सिंगर। तो ये कुछ सिंगर्स हैं जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। अरिजीत का तो मैं डाई हार्ड फैन हूँ। तो हाँ, अरे एक मिनट, तुम बहुत चलाक हो, तो मुझे बातों में लगाया, तो मैंने तुम्हारा रैपिड फायर राउंड करना है। अब मैं सवाल पूछूंगा और सेम सवाल दोनों से पूछूंगा, ठीक है? और आप चाहो तो लड़ाई कर सकते हो, क्योंकि दूर दूर बैठे हो, बर्तन मारो एक दूसरे को, कुछ नहीं होगा, लगेगा। ओके, तो पहले तो मैं जानना चाहता हूँ कि शूट पे, जब भी आप शूट पे जाते हैं, दोनों में से कौन है जो हमेशा लेट आता है? ये तो हमारा कैमरामैन है, मतलब हम दोनों तो टाइम, ओही भी टाइम पे आती हूँ। नो मैं टाइम पे होती हूँ। अगर हम दोनों की बात है तो मैं, अगर हम दोनों की बात है तो मैं कभी-कभी लेट आती हूँ। अच्छा, तो लेट आती है। वरना हमारे कैमरामैन हमारा इजी टारगेट। इजी टारगेट होगा। आजकल तुम कैमरा खुद कर रही हो ना दोनों अपने लिए, है? बेचारी की जरूरत नहीं तुम्हें आजकल। सर, आपको ये सुन के भी खुशी होगी थोड़ी सी कि मैं एक्चुअली कैमरा करती हूँ। मैं अपने शोज के अपार्ट फ्रॉम जो मैं प्रियंका के साथ करती हूँ, मैं ट्रैवल शोज भी करती हूँ, तो वहाँ पे मैं ट्रैवल भी खुद ही शूट करती हूँ। So it's like that. I like to see things हमारी एकदम। क्या बात है, हरफन मौला है तो, वाह वाह, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब मुझे बताओ कि तुम्हारे हिसाब से दोनों में से फूडी ज्यादा बड़ा कौन है? दोनों ने अपने आप को कर लिया, ये तो लड़ाई होगी। हर फूड चैलेंज में प्लीज, हाँ, मैं इतना नहीं खा सकती, मैं इतना नहीं खा सकती, बहुत हो गया। I'll tell you this. Let me ना, मैं अभी तेरी फोन खोलती, रुक जा। पिज्जा का स्लाइस होता है ना, तो आप उसको 2-3 करके खाओगे। ये महारानी एक पिज्जा का स्लाइस एक बारी में खा सकती है, एक बारी में। कैन यू इमेजिन? और पिज्जा तो का फूडी तो यही हुई फिर। तो ना, नहीं आप मेरी टीम से बोलो इसको, मतलब थोड़ा साइड पे करते हैं। ये मैं फूडी हुई नहीं है। बट यू नो, आई आल्सो फील दैट कई बार लोग ये गलत मतलब निकाल लेते हैं। फूडी का मतलब ये नहीं कि आप कितना खा रहे हैं, फूडी का मतलब है कि आपको खाना कितना पसंद है। जैसे मेरे को चॉकलेट्स इतनी पसंद है कि रात के 2-2:30 बजे ऑनेस्टली मुझे कई बार आवाज आती है फ्रिज से कि चॉकलेट मुझे आवाज लाके कह रही है मुझे खा लो, मेरे 2 पीस बचे। मेरे को चाय बहुत पसंद है, अगर एनी टाइम आई कैन हैव टी एनी टाइम। यस सर, इसको चाय के बहाने आप कुछ भी करवा दीजिए, आप इसको ले जाइए, इसको बोलिए कि प्रियंका मेरा ये काम कर दे, मैं तुझे चाय पिलाऊंगी, ये कर देगी। मैं इसको दिल्ली में ही एक बहुत ही फेमस चाय जॉइंट पे ले गई, जहाँ पे पता नहीं किस तरह की चाय मिलती है, और ये वहाँ पे हर टाइप की चाय पूरी पी रही थी। वाह, सिर्फ चाय। क्या बात है। चाय पीने वाले लोग बहुत अच्छे होते हैं, मैं भी रोज चाय पीता हूँ, तो दिल के अच्छे लोग हैं। अच्छा, दोनों का फेवरेट स्पॉट बताओ दिल्ली में, अगर एक जगह जाना हो। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अ जॉइंट, पर कई बार उतनी एक मोहल्ला होता है जहाँ पे खाना बड़ा अच्छा मिलता है, तो दोनों का कौन सा फेवरेट मोहल्ला है? मेरे लिए तो आई थिंक तुम्हारा जामा मस्जिद तो मैं इतनी बार जा चुकी हूँ कि मेरे लिए वो हैबिट बन चुकी है। 4 बार पर्सनली 4 बार गई हो। पर्सनली मेरा फेवरेट अगर पूछेंगे तो मुझे मंडी हाउस बहुत पसंद है, मतलब क्योंकि मैं बचपन से ही डांस करती हूँ और जाती आती रहती थी उस एरिया में, तो मुझे मंडी हाउस इतना पसंद है। मैं प्रियंका को भी 1000 बार बोलती हूँ प्लीज चल मेरे साथ मंडी हाउस। वहाँ पे जो बैठ के नींबू पानी हो गए, या उनकी कैंटीन में जो त्रिवेणी कला संगम है उसकी कैंटीन में बैठ के खाना, पराठे बड़े अच्छे हैं, पराठे और शॉप है, हाँ, और बहुत अच्छा कल्चरल फील आता है मुझे वहाँ पे दिल्ली में होती है हल्की। मैं श्रीराम सेंटर में था, श्रीराम सेंटर फॉर परफॉर्मिंग आर्ट्स है वहाँ पे मंडी हाउस पे, तो मैंने वहाँ से एक्टिंग कोर्स किया है, सो आई कैन टोटली रिलेट टू इट। और मैं बंगाली मार्केट नथुस पे जाता था, वहाँ पे मटन शामी कबाब खाने के लिए, अभी भी जाता हूँ। अब आप बंगाली मार्केट में जाके तो हमने गुजिया खाई है, गुजिया, कैन यू इमेजिन, सारी गुजिया खा डाली थी हमने बंगाली मार्केट में। मेरा तो जामा मस्जिद, मतलब आई लव, क्योंकि मैं बहुत बड़ी चिकन फैन हूँ। चिकन आई कैन हैव इट चिकन एनी टाइम, बस घर वालों की वजह से मंगलवार को परमिशन नहीं है खाने की। चिकन तो आई कैन हैव एनी टाइम। क्या बात है, मैं तो चिकन खाने के बाद भी चिकन खा सकता हूँ, चिकन खाने से पहले भी चिकन खा सकता हूँ। मैं तभी तो बोल रही हूँ, ऑफर में एक ही टीम से। बिल्कुल एक ही टीम है। पर अब लास्ट सवाल, अब मुझे बताइए कि आप दोनों को एक वो कौन सा काम है जो कोरोना के लॉकडाउन की वजह से
करना पड़ रहा है घर पे, बट यू हेट इट, यू हेट द कट्स ऑफ इट, यू जस्ट डोंट लाइक डूइंग इट। कौन सा एक काम है? कपड़े धोना। नहीं, मशीन चलती है, मतलब मैं बताती हूँ इसके लिए भी मेहनत करनी पड़ती है बहुत, पहले उसको डालो, फिर थोड़ा थोड़ा घिसना भी पड़ता है इधर उधर। मैं ना एक बात बताती हूँ, सुनने में थोड़ी आप लोगों को अलग लगेगी, लेकिन मुझे बर्तन धोने ना पसंद है। I love बर्तन धोने। I feel you. I also like बर्तन धोना। मैंने मेरे दोस्तों के घर पे जाके बर्तन धोए हैं। स्ट्रेस बस्टर होता है बर्तन धोना। वो मुझे बोलते हैं यार प्रियंका बहुत गंदे बर्तन धो रहे, साफ कर दे। मैंने कहा ओके ओके, तुम चाय बनाओ, मैं बर्तन साफ करती हूँ। How sweet, Priyanka. Next time there's a party at home, I'll definitely invite you. I mean, just for the party. Just for the party. बाकी तुम्हारी मर्जी है, जो मन करे कर लेना। चाय होनी चाहिए उस पार्टी में जरूर, फिर तो कुछ बिल्कुल चाय पार्टी करेंगे। बट थैंक यू सो मच, मुझे बड़ा मजा आया तुम दोनों से बात करके। और मैं तुम्हें बता दूं कि मुझे क्या पसंद नहीं है इस लॉकडाउन में करना। आई डोंट नो व्हाई माय वाइफ एंड माय मदर कीप डूइंग इट। मुझे ये बात बिल्कुल समझ नहीं आई। ये क्या करते हैं कि जो कपड़े जब धुल जाते हैं ये उन्हें सूखने के लिए बाहर डालते हैं, फिर ये आधे पौने घंटे में बार बार जाके उसको पलटते हैं। मैंने कहा धूप आ रही है, सूख जाएंगे। नहीं नहीं, ऐसे कपड़े सूखेंगे नहीं। और ये मुझसे भी कई बार इस पर मुझे बड़ा इरिटेटिंग लगता है। कपड़े पलटने का काम जो है ना, काम जो डल गया वो सूख जाएगा शाम तक, तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। पर मुझे पसंद जो है वो है मुझे यही पूछना था, पसंद क्या है आपको जो आप लॉकडाउन की वजह से महसूस कर रहे हैं कि अच्छा ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट काम होता है करना। हाँ, जो मतलब आपकी टॉप प्रायोरिटी हो गया। राइट। तो मुझे जैसा कि प्रियंका ने बोला, मुझे एक्चुअली बर्तन मांजने बड़े पसंद है, पता नहीं क्यों। बट आई थिंक दैट्स बिकॉज मैं 10th फ्लोर पे रहता हूँ, तो हमारा जो वॉशिंग एरिया यूटेंसिल्स का वो हमारे बालकनी में है, बाहर है। तो मैं जब बर्तन मांज रहा होता हूँ रात को, जैसे डिनर के टाइम पे मेरा काम है, तो मैं वहाँ खड़े होकर जो आती जाती गाड़ियों को देखता हूँ, मुझे बड़ी फील आती है। सो दैट्स द रीजन। तो मुझे बर्तन मांजने बहुत पसंद है। सो आई फील यू ब्रो प्रियंका। जब भी हम मिलेंगे अगली बारी, तुम मेरे घर के मांजना। बट यू गाइस स्टे सेफ। तो हम लोगों को आई थिंक बाहर जाना चाहिए, बिल्कुल जाएंगे। तीनों के फेवरेट स्पॉट्स पे जाके कुछ ट्राई करना चाहिए। और पता है क्या करेंगे? बेस्ट चीज क्या है? बेस्ट चीज एक काम करेंगे, वील गो आउट, वील हैव फूड एट सम प्लेस, वील ऑर्डर लॉट ऑफ फूड, और हम पैसे नहीं देंगे। फिर वो कहेंगे बर्तन मांजो, और प्रियंका और मैं मांज देंगे। हाँ एग्जैक्टली, वही साइड पे तो शूट करियो, एक कंटेंट मिल जाएगा। ग्रेट ग्रेट, आई हैव माय शूट कंटेंट रेडी। दो वीडियोस। Absolutely. But thank you guys, thank you for having me on the show. मुझे बड़ा मजा आया। मुझे Thank you so much. Thanks for having me. वैसे टाइम तो अभी बहुत है, बट आपसे बात करके मतलब बहुत एक्साइटमेंट थी, और बहुत सालों से सुनते आ रहे हैं आपको, तो आज देख के बात करके आई होप हम लोग मिले भी, और हम लोग आगे इस कॉन्वर्सेशन को आगे कंटिन्यू करें व्यूअर्स के लिए भी, एंड वी actually go eat together after we finally overcome this period of coronavirus lockdown pandemic and it ends. Absolutely. Thank you so much sir. मतलब जैसे ओहिनी ने बोला अभी पूरा, मतलब हम आपको सुनते हैं, लिटरली अभी भी सुनते हैं, इतने टाइम से सुनते आ रहे हैं, और हाँ मैं तो बहुत बड़ी फैन हूँ आपकी, और मैं लिटरली चाहूंगी आप एक बार जाते वक्त ना एक बार वो अपना स्टाइल में खुर्राफाती नितिन को एक बार बोल दो, बस मजा आ जाएगा। जरूर बोलूंगा। और फटाफट से बता दूं जो भी देख रहे हैं कि अब एबीपी न्यूज और 92.7 बिग एफएम हाथ मिला चुके हैं, और हमने एक मुहिम शुरू कर दी है, गाना बनाया है जिसमें एबीपी न्यूज के एंकर्स हैं और बिग एफएम के रेडियो जॉकीज हैं। इसका नाम है कोरोना को धोना है दिल्ली के धाकड़। तो इसे जरूर देखिएगा। एबीपी न्यूज चैनल पे देख सकते हैं आप, एबीपी लाइव ऐप पे जाके देख सकते हैं, और आप इसे सुन सकते हैं 92.7 बिग एफएम पर, जहां पर मैं मिलता हूं आपको सुबह 7 से 11। मैं हूं खुर्रा। Bye bye sir. Thank you so much. Bye. Thank you. God bless. Bye. Bye Oini. Bye Priyanka. ABP News आपको रखे आगे।